हेलो व्हाट्सअप यूट्यूब गाइस, वेलकम बैक अनदर ब्लॉग। मेरा नाम है सुमित एंड यू वाचिंग एसआर स्मार्ट ब्लॉग। तो स्मार्ट फैमिली में आपका स्वागत है। पिछले ब्लॉग में जैसे कि मैंने बताया था कि इसका जो टायर है वो काफ़ी गंजा हो चुका है, ख़त्म हो चुका है। आज हम वही चेंज करवाने जा रहे हैं। आपको भी मैंने शायद से कई बार इस टायर की कंडीशन दिखा चुका हूँ कि ये टायर कैसा हो चुका है। आपको मैं दोबारा से दिखा देता हूँ कि टायर की क्या हालत हो चुकी है अब। तो जी हाँ, टायर की कुछ ऐसी हालत हो चुकी है, देख सकते हैं। और एकदम लकीरें ख़त्म से हो गई, बस कोने कोने की लकीरें रह चुकी है। और जिस वजह से अब इसका स्लिप होने का काफ़ी डर रहता है, स्लिप ना कर जाए, जिस वजह से आज इसका टायर हम चेंज करवा देंगे। अरे भैया, तो आज इसका टायर हम चेंज करवा ही देंगे। तो मैंने सोचा यार, वैसे तो मैं पहले अपोलो को सोच रहा था कि अपोलो का टायर डलवाऊं, बट मैंने थोड़ा सोच विचार किया और मेरी सोच विचार से ये रिजल्ट निकला कि इसमें जो कंपनी से टायर आए थे MRF के, तो ऑब्वियसली वही लगाना चाहिए। तो मैंने सोचा अब MRF के ही लगवा लेता हूँ। ये स्टंट मैन अजीब ही लोग, साइड में बाइक खड़ा नहीं सकते क्या यार। तो क्या है, अभी अपन संजीत भाई का वेट कर रहे हैं और संजीत भाई पता नहीं कब तक आएंगे। ऑलमोस्ट आधे घंटे से ऊपर हो गया है और मैं बैठा बैठा बोर हो गया यहाँ पर, और मेरा कैमरा भी साफ। और आप कब बनाएगा मेरे से और वीडियो? तो यार देखते हैं और कितना भी टाइम लगाएगा। 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time. तो संजीत भाजी आ चुके हैं, बड़ी जल्दी है, टाइम से कुछ ज्यादा जल्दी आ गए। भाई क्या करूं, बाइक ने मेरी स्टार्ट सेल्फ काम करना बंद कर गया इसका। और मैं कह रहा हूँ मुझे वेट करने की जरूरत ही नहीं पड़ी। ये क्या हो रहा है? रिकॉर्ड। ये देखो संजीत भाई की बाइक का ना किक बज रही ना कुछ। शुक्र है मोटर मार्केट आ चुके हैं। बाइक ना आज ही टायर डलवाना है। हाँ चल संजीत भाई, क्या चक्कर क्या हो रहा है? हो स्टार्ट होगी। पंछी बनूं उड़ता फिरूं मस्त गगन में, आज मैं आजाद हूँ दुनिया। चलो ज्यादा देरी ना करते हुए टायर की लंका में चलते हैं और टायर डलवाते हैं। तो अपा पहुंच चुके हैं सेक्टर 38 मोटर मार्केट, और ये भैया अपा लग चुके हैं। ये है टायर की दुकान। टायर देखना, एक 140 70 17 60 नहीं चाहिए। 60 है। अरे वो तो अभी भी ध्यान दे रही थी यार, मेरे को भी मिलाता ना। तो बहुत दुख हो रहा था, काट देने से। अरे कितना ज्यादा दबा रहा है क्या? ना 140 लेकिन ये तो मेरे को कौन सा ये। तो भैया आपने टायर डिसाइड कर लिया, और जो हमने टायर डिसाइड करा है वो है 150 17। तो इस बार अपन ने सोचा थोड़ा सा फैट लगा के देखते हैं कैसा लगता है। भैया इसमें जैसे ये लगाएंगे तो चैन पकड़ में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं करेगी? करनी तो नहीं चाहिए, बाकी देख लेंगे एक बार। हाँ एक बार ही देख लेते हैं। वो देखो अपना संजीत भी बाइक ठीक करा रहा है बिल्कुल, और अपना ये देखते हैं। तो भैया बोल रहे टायर हो गया बिल्कुल खत्म, ना तो ये बिकेगा ना कुछ।
कार का ये लोगड़ होता है थोड़ा चौड़ा। तो भैया नया टायर डलने जा रहा है। तो देख लो भैया कितना वाइड है उसके हिसाब से। तो घर जाके बिल दिखाऊंगा कि मुझे कितने का पड़ा ये टायर, और जो इसका टायर का रिव्यू है वो मैं आपको कल बताऊंगा। कल वीडियो बना के बताऊंगा कि मुझे ये टायर कैसा लगा और इसकी ग्रिप कैसी है रोड पे और किस तरह से क्या परफॉर्मेंस देता है ये टायर। तो फाइनली गाइस टायर लगवा दिया और मैंने 150/60/17 का टायर डलवाया जो कि मुझे पड़ा 3900 का। ये इसका बिल है प्लस GST लगा के, आपको उल्टा ही दिख रहा होगा तो मैं आपको बता दूंगा। जो कि ये टायर है 3000 रुपये का प्लस GST लगा के 420 करके CGST UTS GST करके वो 3900 का पड़ा है। बाकी टायर की ग्रिप काफ़ी अच्छी है। थोड़ा वाइड टायर लगाया तो बिजली थोड़ी ग्रिप अच्छी बनेगी। लगातार टायर का साइज़ थोड़ा इंक्रीज करने से शायद से इसकी पिकअप में थोड़ा फ़र्क पड़ेगा, बट स्टिल इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ा। काफ़ी इनिशियली पिकअप पकड़ रहा था। तो ठीक है गाइस, मिलते हैं फिर नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो अच्छी लगी कमेंट कर देना, लाइक कर देना और सब्सक्राइब जरूर कर देना। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। टिल देन बाय, जय हिंद।